المسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوي مدینہ المنورہ سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ نبی شریف بتاریخ 3 ذوالحجہ 1441 ہجری بمطابق 24 جولائی 2020 عیسوی بعنوان فضیلت عشر عشرہ ذوالحجہ خطیب عبد المحسن القاسم ترجمہ بآواز حافظ محمد اقبال راشد۔ بلا شمار تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں جس کی ہم حمد بیان کرتے اور جس سے استعانت و بخش طلب کرتے ہیں۔ ہم اپنے نفس کی شرارتوں اور اعمال کی برائیوں سے اللہ کے پناہ میں آتے ہیں۔ جسے اللہ ہدایت دے اسے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں، اور جسے وہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے رسول ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کی تمام آل و اصحاب پر بے بہا صلاۃ و سلام نازل فرمائے۔ حمد و ثنا کے بعد، اے اللہ کے بندو، اللہ تعالیٰ سے کما حق و ڈرو اور جلوت و خلوت میں اسی کی نگرانی کو ذہن نشین رکھو۔ اے مسلمانوں، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اپنی مخلوق سے منتخب کرتا ہے، جیسا کہ فرمایا، تیرا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا اور جسے چاہتا ہے چلیتا ہے۔ چنانچہ اس نے تمام انسانوں اور فرشتوں میں سے چند رسولوں کو اور تمام کلاموں میں سے اپنے ذکر کو اور ساری زمین سے اپنے گھروں کو اور تمام مہینوں سے رمضان اور حرمت والے مہینوں کو منتخب فرمایا۔ زمانہ جاہلیت کے لوگ اپنی من مرضی سے دنوں میں کمی بیشی اور تاخیر کرتے، اسی لیے ان کے روزے اور حج بھی بر وقت نہیں ہوتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرما کر اس امت پر ایسا فضل فرمایا جس سے زمانہ گم کر اپنے پہلے والے اثر ڈگر پر آ گیا، اور حج بھی ماہ ذوالحجہ میں ہونا شروع ہو گیا۔ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے خطبہ میں ارشاد فرمایا، بلا شبہ زمانہ گھوم کر اپنی اسی دن والے اصلی ڈگر پر آ گیا ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا فرمایا۔ بخاری و مسلم۔ 100 دنوں کی گنتی بالکل پوری، حساب درست، اور سارا معاملہ حسب سابق اللہ کی پہلی تحریر کے عین مطابق ہو گیا۔ شب و روز کی ایک دوسرے پر باہمی برتری ان میں پائے جانے والی خیر و بھلائی کو غنیمت جانے کا داعی ہے۔ ہمارے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ناگزیر زوال پذیر ہونے والی نعمتوں کی کو غنیمت سمجھنے پر زور دیتے ہوئے فرمایا، پانچ چیزوں کو پانچ کے آنے سے پہلے پہل غنیمت جانو: جوانی کو بڑھاپے سے پہلے، صحت کو بیماری سے پہلے، تمنگری کو فقیری سے پہلے، فراغت کو مصروفی سے پہلے، اور زندگی کو موت سے پہلے۔ نسائی شریف: ذوالحجہ کا وہ عشرہ ہم پر سایہ فگن ہے جس کی راتوں کی قسم کھاتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی، یہ اللہ کے عزت والے ایام اور ان مقرر مہینوں کا اختتام ہے جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حج کے مہینے مقرر ہیں۔ یہ وہ عشرہ ہے جس کے دن رمضان مبارک کے آخری عشرے کے دنوں سے بھی زیادہ افضل ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس عشرے کے دن دنیا کے تمام دنوں سے افضل ہیں۔ ابن حبان: عشرہ ذوالحجہ کی فضیلت اس لیے بھی سب سے زیادہ ہے کہ یہ نماز، روزہ، صدقہ و خیرات اور حج جیسی ان بنیادی عبادات کی آماجگاہ ہے جو اس کے علاوہ کسی دوسرے دنوں میں ادا نہیں ہو سکتی، اور اس عشرے میں کیا گیا ہر نیک عمل اللہ کے نزدیک ہر اس جیسے نیک عمل سے محبوب ہے جو اس عشرے کے علاوہ میں فرمایا۔ ان دنوں میں کیا گیا نیک عمل اللہ تعالیٰ کو تمام دنوں کے نیک اعمال سے زیادہ محبوب ہے، یعنی اس عشرے سے عشرے کے فرمایا جہاد فی سبیل اللہ بھی ان دنوں کے عمل کا مقابلہ نہیں کر سکتا، البتہ وہ مجاہد جو اپنے مال و جان کے ساتھ نکلا اور ان میں سے کوئی چیز بھی واپس نہ آئی۔ اسے ابو داؤد نے روایت کیا اور اس کا اصل بخاری میں ہے۔ ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہ حدیث دلالت کرتی ہے کہ ان 10 دنوں کا عمل دنیا کے تمام دنوں کے تمام اعمال سے بڑھ کر اللہ کے نزدیک بلا استثناء زیادہ محبوب ہے۔ سنت سلف صالح رحمہ اللہ اس عشرے میں نیک اعمال کرنے میں بہت خوب محنت کرتے تھے، جیسا کہ سعید بن جبیر رحمہ اللہ اس عشرے کے شروع ہوتے ہی اس قدر جد و جہد اور محنت کرتے کہ ہمت ہارنے کے قریب ہو جاتے۔
अल्लाह ताला के फजल व करम से इस अशरे में किस्म किस्म के कई नेक अमाल हैं, और जो जो अमाल इस अशरे में मशरू हैं उनमें से एक बकसरत अल्लाह का जिक्र है, जैसा कि अल्लाह सुबहाना व ताला ने फरमाया, और इन मुकर्रर दिनों में अल्लाह का नाम याद करो। इबन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं, इससे यही 10 दिन मुराद हैं और इनमें अल्लाह ताला का जिक्र सबसे अफजल नेकी है, जैसा कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई दिन ऐसे नहीं है जिनमें अमल करना अल्लाह के नज़दीक इन 10 दिनों से ज्यादा अजीम या महबूब हो। सो तुम इन दिनों में ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह बकसरत पढ़ो। इसे अहमद ने रवायत किया। नौवी रहम अल्लाह फरमाते इस अशरे में अमाल से ज्यादा मुस्तहब और यौम अरफा में बाकी अशरे से भी ज्यादा मुस्तहब है, और सबसे अफजल जिक्र तिलावत कुरान मजीद है, जो कि हिदायत और नूर मुबीन है, जबकि हम वक्त मुतलक तकबीरात पढ़ना अशरा जुलहज्जा का इम्तियाजी शिआर है। इब्ने उमर और अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हुम ज़ुलहज्जा के 10 अय्याम में मंडी और बाजार की तरफ निकलते और तकबीरात पढ़ते, और इनकी वजह से तमाम लोग भी तकबीरें पढ़ते थे, जबकि हुज्जाज और गैर हुज्जाज के लिए यौम अरफा नमाज फजर से तमाम फर्ज नमाजों के बाद मुकय्यद तकबीरात शुरू हो जाती हैं। शेखुल इस्लाम रहमहुल्ला फरमाते हैं, तकबीरात के बारे में सबसे सही कौल जिस पर जमहूर सलफ सालहीन फुकहा सहाबा और अइमा का इत्तेफाक है, वो यौम अरफा नमाज फजर से अय्याम तशरीक के आखिर तक हर नमाज के बाद तकबीरात का पढ़ना है। और जो अमल इस अशर में मुस्तहब हैं उनमें से पहला अमल इसके पहले 9 दिनों में रोज़े रखना है। नौवी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, ये रोज़े शदीद मुस्तहब हैं। दूसरा अमल सदका करना, जो एक ऐसा नेक अमल है जिससे मसाइब दूर और गम गलत हो जाते हैं, और मोहताजी के वक्त ज़माने के अफजल तरीन और इंतहाई शानदार पूंजी है। तौबा दीन में बहुत बड़ा रुतबा, और ये कामयाबी कामरानी और सआदत बंदी का बायस है, और अल्लाह ताला ने तमाम गुनाहों से तौबा करना पूरी उम्मत पर फ़र्ज कर दिया। जिसने अल्लाह के लिए बीवी और बच्चे का झूठा दावा किया उसे फरमाया, ये लोग क्यों अल्लाह ताला की तरफ नहीं झुकते और क्यों इस्तगफार नहीं करते, और मोमिनों से फरमाया, मोमिनों तुम सब के सम अल्लाह की तरफ तौबा करो ताकि कामयाब हो जाओ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में 100 बार अल्लाह से तौबा करते, जैसा कि नबी अकरम सल्लम फरमाया, लोगो अल्लाह ताला से तौबा करो क्योंकि मैं अल्लाह ताला से एक दिन में 100 बार तौबा करता हूँ, बुखारी मुस्लिम। और फिर हमें तो तौबा की और भी ज़्यादा ज़रूरत है, बंदे का सबसे अफजल दिन भी वही है जिसमें उसकी तौबा कबूल होती है, जैसा कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काब बिन मालिक से फरमाया, जब से तेरी माँ ने तुझे जना है तब से अपनी जिंदगी के अफजल तरीन दिन की बदौलत खुश हो जाओ, बुखारी मुस्लिम। और उस तौबा करने वाले के भी क्या कहने, जो अल्लाह के इन पसंदीदा दिनों में तौबा करता है और जिसने सच्ची तौबा कर ली, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को नेकियों में तब्दील कर देता है और उसके दर्जात बुलंद हो जाते हैं। और अशरा ज़िलहज्जा में बैतुल्ला शरीफ का हज इस्लाम का एक रुकन और अजीम बुनियाद है। अरशाद बारी ताला अल्लाह ताला ने उन लोगों पर जो इसकी तरफ राह पा सकते हों इस घर का हज फर्ज किया है कर दिया है। शरी उजर की वजह से हज ना कर सकने वाले लोग हज्जाज किराम इस अशरे में यौम अरफा है जिसका एक रोज़ा माजी और आइंदा साल के गुनाहों का कफारा है, और कोई दिन ऐसा नहीं जिस दिन यौम अरफा से ज़्यादा अल्लाह ताला लोगों के को जहन्नम से आज़ाद करता हो, मुस्लिम शरीफ। और इसी अशरे में यौम नहर, जो कुर्बानी के तमाम दिनों से अफजल अजहर और सबसे बड़े इज्तिमा का दिन और यौम हज अकबर है। इरशादे बारी ताला अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से लोगों को बड़े हज के दिन साफ इतला है, और अल्लाह के नज़दीक तमाम दिनों से बढ़कर अजमत वाला दिन यही है, जैसा कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे अजीम दिन यौम नहब फिर यौम कर है, अबू दाऊद। और यही मुसलमानों की 2 ईदों में से एक ईद और अरकान इस्लाम में से एक रुकन की अदायगी पर फरहत व सुरूर का दिन है। कभी जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, इन गिनती के चंद दिनों में अल्लाह का खूब जिक्र करो,
और इनसे मुराद अय्याम तशरीक ही हैं, जैसा कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अय्याम तशरीक खाने पीने और अल्लाह के जिक्र के लिए हैं। मुस्लिम शरीफ इब्ने हजर रहमतुल्लाह फरमाते, 10 दिनों की फजीलत बिला शुबा साबित है, और जबकि इसी से अय्याम तशरीक की फजीलत भी साबित हो जाती है। अय्याम नहर और अय्याम तशरीक में एक ऐसी माली और बदनी इबादत है जो अल्लाह के नज़दीक तमाम अमाल से ज़्यादा पसंदीदा है, और जिसे अल्लाह ताला ने नमाज के साथ जोड़कर बयान करते हुए फरमाया, बस तू अपने रब के लिए नमाज पढ़ और कुर्बानी कर। अल्लाह ताला ने कुर्बानी के बारे में अखलास की तरगीब दिलाई, और ये कि कुर्बानी में सिर्फ अल्लाह वहदहू ला शरीक की ज़ात ही मकसूद हो, और कुर्बानी फ़ख्र रिया नमूद नुमाइश और मुजर्रद आदत से बाला तर हो। अरशाद बारी ताला, अल्लाह ताला को कुर्बानियों का गोश्त तो खून नहीं पहुँचता, बल्कि उसे तो तुम्हारी दिल की परहेजगारी पहुँचती है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद और स्याह सींगों वाले दो मेंढों की कुर्बानी दी, और दोनों को अपने दस्ते अकदस से ज़बह किया। बुखारी मुस्लिम, अमला वो स्याह मेंढा जिसके बालों में सफ़ेदी गालिब हो, अकरन यानी सींगों वाला। कुर्बानी करने के लिए आदमी के कर्ज लेने में कोई हर्ज नहीं, जबकि वो अल्लाह ताला से बेहतर बदले का उम्मीदवार हो। और कुर्बानी के ज्यादा महंगा होने पर न रोए धोए, जो सो जिसका कुर्बानी करने का इरादा हो उस पर इन दिनों इन 10 अय्याम में अपने नाखून बालों में से कोई चीज़ भी काटना हराम है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके पास कुर्बानी का जानवर हो जिसे वो ज़बह करना चाहता है, सो जो ही ज़ुल्हज्जा का चांद तुलू हो जाए तो वो अपने नाखून और बालों में से किसी भी चीज़ को कतन ना काटे, यहाँ तक कि वह कुर्बानी कर ले। मुस्लिम शरीफ, इस तमाम तर तफसीलात के बाद, ए मुसलमानों, वही शख्स सआदतमंद है जिसने घड़ियों दिनों और महीनों के मौसमों को गनीमत समझा और नेक वज़ाइफ से अपने मौला का कुर्ब हासिल किया। बस हो सकता है कि वह इन बाबरकत मौजों से किसी मौज का शिकार होकर ऐसी सआदत हासिल कर ले जिससे वो आग और उसकी पुर हिद्दत हवाओं से पुरअमन हो जाए और ऐसी जन्नत के उसूल में कामयाब हो जाए जिसकी चौड़ाई आसमानों ज़मीन के बराबर है। आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतान रजीम, अपने रब की बख्शिश और ऐसी जन्नत की तरफ जल्दी करो जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर है, जो उन लोगों के लिए तैयार की गई है जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाते हैं। यह अल्लाह का फजल है, वो जिसे चाहता है अता करता है, और अल्लाह ताला बहुत बड़े फजल वाला है। अल्लाह ताला मेरे और आपके लिए कुरान अजीम को बाबरकत बनाए और इसकी आयत जिक्र हकीम को मेरे और आपके लिए नफा बख्श बना दे। इसी पर इक्तफा करते हुए अपने, तुम्हारे और तमाम मुसलमानों के लिए अल्लाह से बख्शिश मांगता हूँ। आप भी उसी से बख्शिश और माफ़ी तलब करो, वही बख्शने वाला मेहरबान है। अल्लाह के एहसानात पर उसकी तारीफ और तौफीक व इनामात पर उसका शुक्र है। श्री के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं, वही अजीम शान है, और मैं गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। अल्लाह ताला आप और आपकी तमाम आलो असहाब पर बेबहा सलात व सलाम नाजिल फरमाए। ऐ मुसलमानों, दीन इस्लाम एक ऐसा अजीम दीन है जो हुसूल फवायद और नुकसानात के दूर करने पर उस्तवार है, और अल्लाह के हकीमाना इरादे के तहत ही दुनिया के तूल अर्ज में लोग ऐसी मूजी मर्ज का शिकार हुए हैं कि जिसकी मिसाल गुज़श्ता पूरी तारीख में नहीं मिलती, और जो कुर्रा अर्जी पर अपनी चाल नादीदा हाल इंतशार और ला इलाज होने में ऐसी अनोखी है जो कभी तो बीमारी से खूब बचने वाले को भी दबोच लेती है और कभी अपने शिकार को भी बेअम्रिल्लाह छोड़ देती है। इस मुल्क को अल्लाह ताला ने हरमैन शरीफैन की खसूसियत से नवाजा, और इसके हुक्मरान को हरमैन की खिदमत और पूरी दुनिया के मुसलमानों की मोहब्बत का शर्फ बख्शा, और इनके दिलों में मुसलमानों के ज़रर व नुकसान की फिक्र पैदा फरमाई।
इसीलिए हुक्मरानों ने ऐसी तदाबीर अख्तियार करने पर भरपूर तवज्जो दी है जिससे बीमारी के इंतशार से रोकथाम मुमकिन हो, और इसी तरह लोगों के अदम इख्तलात से ही इस वबा का इजाला मुमकिन है, और खुसूसन हज की अदायगी के दौरान, क्योंकि इसकी तरफ आने वालों और फिर इससे वापस जाने वालों की वजह से तमाम ममालक में मजीद बीमारी फैल सकती है। चुनाचे अल्लाह की रहमत व फराखी से अच्छी तवक्को रखते हुए हुज्जाज किराम की बेशतर तादाद को आइंदा साल के लिए मुअख्खर कर दिया गया है। सो अल्लाह ताला इस्लाम और अहले इस्लाम की तरफ से इन हुक्मरानों को जज़ाए खैर दे, चूंकि अल्लाह ताला फजल व करम और मेहरबानी से मुत्तसिफ है, लिहाजा जिसने हज की नीयत की मगर कर न सका उसका अजर लिख दिया जाता है। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मदीना में कुछ ऐसे लोग हैं जहां जहां तुम चले या जिस वादी को अबूर किया वो अजर में तुम्हारे शरीक थे, तो आपने फरमाया उनको उधर रो रखे। बुखारी शरीफ। फिर जान लो कि बेशक अल्लाह ताला ने तुमको अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजने का हुक्म दिया है। अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में फरमाया, बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजो। तमाम सामईन किराम की खिदमत में गुजारिश है कि वो भी फजीलत शेख की दुआ में शरीक हों और आमीन कहें। ودمر أعداء الدين واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم ألبس خادم الحرمين الشريفين لباس الصحة والعافية وامنن عليه بالشفاء ووفقه وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى وانفع بهما الإسلام والمسلمين اللهم ارفع عن المسلمين الأوباء والأمراض والأسقام وردهم إليك ردا جميلا اللهم تقبل من الحجاج حجهم واعدهم إلى ديارهم سالمين مأجورين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون